जगन्नाथ की गुरुवार दिन अर्ली मॉर्निंग स्वराज हॉस्पिटल के लेके आई थी। गुरुवार दिन अर्ली मॉर्निंग रे बिल्कुल अनकॉन्शियस थे। थर्ड फोर्थ स्ट्रोक से आया से स्ट्रोक बोले से बिल्कुल सेंसरे नहीं थे। अवस्था बहुत सांगतिक था। घरे ऑक्सीजन देला भी किंतु किसी सक्सेस नहीं होवार स्वराज हॉस्पिटल के आदमी को फास्ट आम इमरजेंसी रखू। इमरजेंसी रू आईसीयू के शिफ्ट कराला। टुनबाटू पाइप लगे इंटुबेट कर ऑक्सीजन देकर जल्दी ऑक्सीजन मात्रा के आने कंडीशन के आने यार फल कि आज 3 नंबर दिन से कथबार्ता हो पारे बिल्कुल कथा ही नहीं पारे हाथ खोले नहीं पारे बॉडी मुवमेंट होचे। आज से बहुत भल कंडीशन आम जेन कंडीशन आनीलु तार 100 गुणा बढ़िया भल कंडीशन आज जनरल वार्ड के शिफ्ट करवा लगी चाहूँ। बहुत खुशी और स्वराज हॉस्पिटल के मुझे बहुत धन्यवाद जेन मोर स्टाफ स्टाफ अच्छे भी धन्यवाद देते। बहुत अवदान अच्छे बहुत मूल्यवान अच्छे जार फल कि आज मो बापा मुई कमी बोले गोटे पुनर्जन्म पाला से बापा बापा भल लगे क्या खाब क्या खाब अंगूर जूस। हाँ